देखो प्यार की बात में बहुत दम होता है। नहीं कहीं तक ज़्यादा पानी पलक नहीं मिलेगा ज़्यादा। इधर गड्ढा है ना, इसके इधर कम मिलेगा। ये रोड लाल बत्ती को उधर बचा के रखो। भाई साहब यार पेट्रोल में दिखलाई थी। और पानी जा रहा है। अरे अरे कहाँ ले जाओगे यार? अच्छा छोड़ो अरे यार कोई नहीं है। ये लोग का साथ ना हो रही है। दिल लेकर जाओगे कोई तेरा आज देखना दिन बनाए जाओ। और नहीं बैठिए देखो बाइक क्यों। अबे यार क्या खड़ी गई है ये खड़ी गई है। नहीं नहीं भीड़ी नहीं है। बताओ अब वो गाड़ी का इंजन खुलेगा। बिल्कुल ही डूब गई है। हाँ बहुत ऐसे गाड़ी नहीं चलेगी तो गाड़ी वाला पता ही ना। हाँ बता देना चाहिए गाड़ी को। अरे हमारा संजय किसी आ रहा भोगरी का, उसे आने दो तब मजा आएगा। ये मोचड़ी के तेरे से बड़े बाल बैठे। अरे चलोगे कितने दोस्त जाओ तो पूछ ले। चलने तो दो चलो। सीधे चलाए सीधे सीधे चलाए चलो यार सीधे। लेबर चौक जाके खोड़ा खोड़ा चलाए। चलो ठीक है। हाँ चलो तुम वहीं तक पहुँचा है यार। वहाँ से तो बाधा भाई मिल जाता है। खूब आराम से मिलेगा वहाँ से। आपको बाधा भाई मिल जाता है खूब आराम से। संजय यार ट्रैफिक के भी हो गई यार। हाँ मोचड़ी के तेरे से बड़े बाल बैठे। वो इसलिए तो मैं इसका इंतजार कर रहा हूँ। कल गाड़ी डूबी तो रह गई। जहाँ अपना ये खड़ा हो जाएगा, आप पीछे वाले कान में दम नहीं आगे निकल रहा है। हमारा वाहन डूब के देखा है। अगर इसमें गाड़ी रोकनी है तो पैर नीचे रखना ही पड़ेगा। ये धुआं दे रही है क्या? धुआं देने लगी है। चल रहा होगा ना यार। और नीचे तो पानी लग रहा है तो धुआं तो देगा। संजय की बंदा चलाएंगे।
क्या पता हाँ? काय करायला अच्छा कह रहा हूँ आज ही मिल आती लाना ऐसे कभी पुण्य किए होंगे कि भाई ये मिल गया भाई यहाँ पर ना भाग के जाना तो क्या कर जाए गाड़ फट जाती इसमें चला थोड़ी जा रहा है हाँ